मेरा नाम गीता पांडे है। मैं बेसिक की टीचर हूँ। मुझे खांसी इतनी आती थी कि अगर यहाँ खांस दूँ तो पूरा मतलब ध्वनि प्रदूषण हो जाएगा। लेकिन पूरा पैकेज मेरे हस्बैंड ने मैडम से ला के दिया। मुझे इतना फ़ायदा हुआ कि मैं यही लेती हूँ मतलब। और मैं शैम्पू भी यूज करती हूँ, क्रीम भी इसी की है और इसी का ऑयल भी है। बहुत बढ़िया।